नमस्कार साथियों, यशराज वेट समाधान चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी देख रहे हैं, यह भैंस एक्यूट राइनाइटिस यानी सर्दी खांसी रोग से ग्रसित है। इस भैंस का बॉडी टेम्परेचर 103.6 डिग्री फ़ारेनहाइट नोट किया गया। इस भैंस ने खाना पीना बिल्कुल छोड़ दिया है। ये पूर्ण रूप से अस्वस्थ है। किसान का चेहरा उतरा हुआ है। भैंस बीमार है। भैंस को सांस लेने में बहुत ही कठिनाई उत्पन्न हो रही है, जो कि आपको स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है। इस भैंस का उपचार किया जा चुका है। जल्द ही ये भैंस स्वस्थ हो जाएगी। उपचार के दूसरे दिन जब हम पशुपालक के घर पहुंचे तो हमने ये पाया कि भैंस पूर्ण रूप से स्वस्थ हो चुकी है और हरा चारा बड़े ही चाव से खा रही है। इस प्रकार के वीडियो बनाने के लिए हमें प्रोत्साहित करते रहिए। किसान की खुशनुमा हंसी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।